हेलो पम्मी डार्लिंग, कैसी हो? कौन बोल रहा है? तेरा आशिक हूँ जान। तू गोलू बोल रहा है ना? हाँ, पर तुम्हें कैसे पता? तू बंसीलाल का बेटा है ना? हाँ, पर तुम्हें कैसे पता? तू रामलाल का पोता है ना? हाँ डार्लिंग, बट तुम्हें कैसे पता चला? कमीने, तूने पम्मी को नहीं मम्मी को फोन लगाया है।